हाय गाइस, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल में सुकन्या। हमारे यूट्यूब चैनल में आपका सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं। और हम NH63 हाईवे से अभी अंदर जा रहे हैं हमारे घर के लिए। मैं क्यों इतना फास्ट बोल रही हूँ, क्योंकि घर पास में आ रहा है और मेरी एक्साइटमेंट बढ़ रही है। तो रुकिए, मैं आपको दिखाती हूँ।